हर वर्ष नीट की परीक्षा में पूरे नंबर लाना, 720 में से 720 नंबर लाना एक डिफिकल्ट काम होता था। कभी एक बच्चा, कभी दो बच्चा, मुश्किल से 3 बच्चों के आते थे। इस वर्ष 67 बच्चों के 720 में से 720 नंबर आए। उन 67 बच्चों में से 6 बच्चे हरियाणा के झज्जर के एक ही सेंटर में बैठे हुए थे। तो 6 बच्चे एक ही सेंटर में बैठे हैं, उनके पूरे नंबर आ रहे हैं। इसमें अगर मैथ्स लगाएं तो ये होने की जो चांस है वो 1 करोड़ वर्ष में एक बार हो सकती है। तो एनटीए ने वो वर्ष हमें दिखा दिया कि हाँ, ऐसा हो सकता है।